हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। तो दोस्तों देखिए, आज हमारे पास आ चुका है Xiaomi का स्पीकर मैक्स 18 वायरलेस स्पीकर है दोस्तों, जो कि क्रिकेट बॉल होती है जैसे वैसा ही बना हुआ है, सेम बॉल की तरह ही है। आपको फटाफट अभी इसकी अनबॉक्सिंग करके दिखाएंगे। तो आप इसके बॉक्स पे देख सकते हैं इसमें। तो ये 3 कलर में आ रही है, येलो है, रेड है और वाइट कलर की है। और आप डिब्बे में इसके देख सकते हैं कैसा इसकी ब्रांडिंग हुई है। और 5 वाट का इसमें स्पीकर मिलने वाला है, काफ़ी बढ़िया आवाज़ है इसकी। तो ये हमारे पास आया है रिपेयर होने के लिए, और सोचा कि ये बॉक्स में तो है ही है, इसकी अनबॉक्सिंग भी कर ले, क्योंकि नया स्पीकर है, नया डिज़ाइन है। क्योंकि बॉल की जेब में पहले आ नहीं रहा था, पहले टायर वाला आ रहा था, अब ये बॉल की इसमें आ चुका है। तो इसमें निकल चुका है, देखिए यहाँ पे है USB टू C टाइप केबल, जो कि C टाइप केबल आपको मिलने वाली है इसमें। और इसको फटाफट यहाँ से निकालते हैं। और बाकी बॉक्स है खाली, कोई चार्जर वगैरह नहीं है, क्योंकि स्पीकर के साथ कोई चार्जर नहीं आता, जैसे आईफोन के साथ नहीं आता। तो यहाँ पे निकल चुकी है बॉल, बिल्कुल येलो कलर की है ये। तो ये देखिए, इसमें आपको तरीका भी बताएंगे कि कैसे इसको खोल सकते हैं, क्योंकि आप ऊपर से देखेंगे तो कोई भी इसमें आपको नट नहीं दिखेगा, कोई भी एक भी नट नहीं है इसके अंदर। और आप यहाँ पे देख सकते हैं इसमें चिप वगैरह लग सकती है, और USB स्पीकर है ही है दोस्तों, ये बढ़िया काफ़ी। तो इसको फटाफट खोल के दिखाते हैं आपको। तो इसमें नट आपको दिख नहीं रहे हैं, और इसको देखिए इस तरह पकड़ के लटका भी सकते हैं, कहीं भी टांगना हो, क्योंकि रखेंगे तो रखी जाएगी नहीं है, घूमती जाएगी। इस करके इसको टांगने के लिए बना रखा है। तो यहाँ पे बटन भी दे रखे हैं, ऊपर की तरफ 4 बटन है, इस साइड स्पीकर दे रखा है। तो खोलने का तरीका इसका बीच में ही इसे होगा, क्योंकि नट तो इसमें दिख नहीं रहे दोस्तों, ना ही कोई जाली वगैरह की जाली को निकालेंगे और नट खोलेंगे। तो इसको इस तरह घुमाएंगे, देखिए। तो इस दोनों को पकड़ेंगे दोनों साइड से, और इसको आपको घुमा के देखना है किस साइड घूम रहा है। तो ज़्यादा जोर नहीं लगाना, हल्के टाइप से घुमाना है। तो आपको लगता है कि इस तरह घूम रहा है, तो उसको घुमा दे, और घुमाने के बाद अपना ये बाहर की तरफ खींचेंगे तो बाहर आ जाएगा। तो इस तरह ही ये बंद हो जाएगा। लगाने के बाद इसको घुमाएंगे और दोबारा फिर इसको बंद कर देंगे। तो इसको हमें करना है रिपेयर। तो यहाँ पे हमें प्रॉब्लम पता लग चुकी है, क्योंकि जब इसको हमने, तो ये आया था, इसमें आवाज़ नहीं आ रही थी। कह रहा था भाई कि ये ऑन होता है, लेकिन इसमें कोई भी आवाज़ नहीं आ रही है। तो यहाँ पे हमें इसकी प्रॉब्लम खोलते ही पता लग चुकी है, क्योंकि इसकी तार निकली हुई है। तो फटाफट इसको तार कर लगा के चेक करते हैं, और ये चलेगा नहीं चलेगा भी पता लग जाता है। तो इसका नट खोलने के बाद इस तरह प्लेट आ जाएगी। तो स्पीकर और बैटरी इसकी आगे की तरफ दे रखी है, प्लेट है ये पीछे की तरफ है, क्योंकि ज़्यादातर प्लेट ही ख़राब होती है, या फिर अपना इसकी चार्जिंग जैक टूटती है। क्योंकि जितने भी ब्लूटूथ स्पीकर तकरीबन इनकी चार्जिंग जैक टूटती है। बाकी अभी C टाइप आने लगी है। तो हमें काफ़ी सारी प्लेटें आई हैं जो कि C टाइप में ही टूटती मिलती हैं, लेकिन उनमें क्या है कि C टाइप जैक भी इनकी फट जाती है, क्योंकि जो प्लेट होती है बिल्कुल हल्की क्वालिटी की बनाई होती है। थोड़ी प्लेट अगर अच्छी दे तो इसकी चार्जिंग जैक फटेगी नहीं, तो काफ़ी लंबे टाइम तक चल जाएगी। और इसमें स्पीकर में आ चुकी है आवाज़, बिल्कुल ओके आवाज़ आ रही है, क्योंकि इसको हमने ऑन करके ऑफ करके देख लिया। तो स्पीकर में जो आवाज़ आती है ऑन ऑफ होने के बाद, वही आवाज़ आ रही है। बाकी इसमें गाने वगैरह चला के देखेंगे कैसी इसकी साउंड है। तो वैसे हमने इसको चला के देखा, तो बाद में काफ़ी बढ़िया साउंड लगी इसकी। तो बढ़िया है। अगर आपको भी अगर ऐसा रिपेयर करना है तो आपको तरीका पता लग गया है। अगर करवाना है तो आप मुझे कोरियर कर सकते हैं। मेरा मोबाइल नंबर आपको स्क्रीन में दिख रहा होगा, उस पर आपको व्हाट्सएप पे मैसेज करना है। जो भी चीज़ आपको रिपेयर करवानी है उस पर ज़रूर कॉन्टैक्ट करें आप। तो बाकी इसको फिट करना आसान है, जैसे ना इसको प्लेट को निकाला था वैसे इसको फिट कर लेंगे, और अपना ये चेक हो जाएगा। अपना नट वगैरह लगा के इसको अच्छी तरह फिट कर लेंगे। तो बाकी अब आपको वीडियो को लाइक कर देना है और चैनल को कर देना सब्सक्राइब, क्योंकि हम आपके पास ऐसी वीडियो लेके आते रहते हैं जिसको आपको देख के काफ़ी सारे बेनिफिट मिलते हैं, और आप चीज़ें भी रिपेयर करवा सकते हैं, या खुद भी कोशिश कर सकते हैं रिपेयर करने की। तो इसमें हम क्या करेंगे, ग्लू गम लगा देंगे। ग्लू गम लगाने से क्या होगा कि जो इसकी तारें वगैरह जैसे पहले निकल गई थी, तो अब नहीं निकलेंगी। ग्लू गम से काफ़ी ये हार्ड रहेगा। तो इसको आप, इसकी गन भी आती है, गन में डाल के इसको पिघला सकते हैं, या काबिया की मदद से, या मोमबत्ती की मदद से, या लाइटर की मदद से इसको पिघला के इस पर लगाएंगे। और लगाने के बाद ये अपना 2-3 मिनट में अच्छी तरह सूख जाएगी, और फिर ये तार इसकी यहाँ पे फिक्स हो जाएगी, तो निकलेगी भी नहीं। तो वीडियो कैसी लगी दोस्तों बताना कमेंट करके। अगर जिसने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। काफ़ी वीडियो है चैनल के ऊपर जिनको आप देख के चीज़ों को अपनी ठीक कर सकते हैं, और ना हो तो आप मेरे पास कोरियर कर सकते हैं दोस्तों। नंबर